आपने अक्सर देखा होगा जब एक इंसान को उबासी आ रही है तो उसके आसपास मौजूद दूसरे लोग भी उबासी लेने लगते हैं। आखिर इसके पीछे वजह क्या है, चलिए जानते हैं। वैज्ञानिकों ने इसकी खोज की है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इसके पीछे मिरर न्यूरॉन का हाथ है। ये न्यूरॉन कुछ भी नया सीखने, नकल करने और सहानुभूति देने से जुड़ा हुआ है। हम जब भी किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमारे दिमाग का मिरर न्यूरॉन एक्टिव हो जाता है और हम भी वैसा ही करने लगते हैं। लेकिन दिमाग से जुड़ी कुछ बीमारियों में न्यूरॉन प्रभावित होता है और इससे इसकी क्षमता कम हो जाती है। तो कैसी लगी आज की वीडियो? चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें।